अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वेलकम टू स्मार्ट ब्यूटी टिप्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी ऐसी बीमारियाँ जो इंसान को शर्मिंदगी का बायस बनता है इसमें, और आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। अगर आप कहीं बैठे हैं, आपको खांसी आ गई, आपको उठ के जाना पड़ेगा, और अगर मलगम है तो वो भी आप। दोस्तों, अगर आपको खुश्क खांसी है तो खुश्क खांसी के लिए सुबह शाम 1 चम्मच शहद में 6 से 7 दाने काली मिर्च पीस कर मिला लें और इनको अच्छी तरह हल करके खा लें। खांसी में सुकून मिलेगा और कुछ ही दिनों में आपकी खुश्क खांसी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों दोस्तों अगर आपको खांसी के साथ बलगम आती है तो इसके लिए आपको क्या करना है कि अगर अगर आपको बलगम आ रही है, बलगम की तकलीफ़ लायक रहती है, तो इसके लिए आपने रोज़ाना 11 मनकी में से एक दाना निकले तो एक काली मिर्च, और अगर 2 दाने निकलें तो 2 काली मिर्चें मनकी में रख दें और निगल लें। चंद ही दिनों में आपके बलगम की जो मर्ज़ है वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ज़ुकाम लायक है तो 5 खाने के चम्मच खसखस है, बादाम 6 अदद है, छोटी इलायची 2 अदद। खसखस को साफ़ करके बादाम और इलायची के साथ गोटा बादाम की तरह खूब रगड़ें। फिर 1 गिलास पानी डालकर उबाल लें। जब आधा गिलास पानी रह जाए तो इसमें आधा किलो दूध डालकर 3 जोश दें। याद रहे, जितनी चीनी आपका दिल चाहे डाल लें। और नीम गर्म पानी और दूध ये छान कर रात को सोते वक़्त पी लें और आधा सुबह निहार मुँह पी लें। इंशाल्लाह मज़ेदार और सुकून बख्श दूध दूध से आपका को जो ज़ुकाम है वो और खांसी से इंशाल्लाह सुकून मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।